दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है। जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो उस समय आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर मोबाइल केयर में, और करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं। या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं, लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपकी फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए सुनिए आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। वो सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को इंक्रीज करोगे। तो होता क्या है दोस्तों, जब हमारा फ़ोन नया होता है उस समय तो आवाज़ सही से आता है, लेकिन धीरे धीरे पुराना होता है, इस यहाँ पे हमारा जो फ़ोन का स्पीकर होता है ना दोस्तों, इसमें डस्ट या कचरा घुस जाता है। तो आपको करना क्या है कि आपके घर में एक सुई अल्पिन होगा, आपको ले लेना है और यहाँ पे स्पीकर में इस तरीके से लगा लगा के आपको साफ कर देना है। ठीक है, जब आप इस तरीके से साफ कर देंगे तो आपके स्पीकर से आवाज़ जो है ना कचरा निकल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन के सेटिंग के अंदर आना है और चेक कर लेना है कहीं आपके फ़ोन के अंदर सेटिंग से तो आवाज़ कम नहीं हो चुका है। साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है, यहाँ पे आपका फ़ोन का आवाज़ कहीं तो कम तो नहीं, अगर यहाँ पे कम हो गया है तो इस तरीके से बढ़ा लीजिएगा। उसके बाद यहाँ वॉल्यूम बटन है, यहाँ पे चेक कर लेना कि आपका फ़ोन यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे है कि नहीं। अगर रिंगटोन वॉल्यूम पे भी रहेगा तो आवाज़ आपका कम आएगा, तो यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना है कि आपके फ़ोन के अंदर दोस्तों जब सेटिंग को ओपन करते हैं तो एक सेटिंग देखने को मिलता है जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है दोस्तों एक्सेसिबिलिटी। इस एक्सेसिबिलिटी वाले सेटिंग पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है मोनो ऑडियो के नाम से। ये सेटिंग आपके फ़ोन के अंदर बंद होता है, तो इस सेटिंग को दोस्तों आपको ऑन कर देना है। जब इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं मोनो ऑडियो वाले सेटिंग को, उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन का आवाज़ है ना काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। अगर आपका दोस्तों फ़ोन का आवाज़ सेटिंग से नहीं बढ़ रहा है तो आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। उस एप्लीकेशन का नाम है सुपर वॉल्यूम बूस्टर। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद दोस्तों कुछ सेटिंग होता है, वो सेटिंग को हम बता दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए ये बटन है बूस्टर वाला, ये बटन बंद होता है, बस इस बटन को ऑन कर देना है। यहाँ से 125%, 150%, 175% मैक्स पे आपको नहीं रखना है। मैक्स पे रखेंगे आपके फ़ोन की आवाज़ फट जाएगा और यहाँ पे प्ले करके आप अपनी आवाज़ को देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग कर लेते हैं तो आपकी फ़ोन का आवाज़ जो है ना 100% बढ़ने वाला है। और सचमुच दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।